यार बेटा, मुझे शर्मा जी के यहाँ जाना है यार, और वो स्कूटी यार स्टार्ट ही नहीं हो रही है। एक बार देख लेगा क्या? तो इसमें इतने परेशान होने वाली कौन सी बात है? पड़ोसन की ले लो। लेकिन ये सब मैं बेटा करता नहीं हूँ। लेकिन अब तू मेरा बेटा है तो तेरी बात तो माननी पड़ेगी मेरे को। लेकिन एक सेकंड। ठीक है बेटा, उतने में ना तू स्कूटी का जुगाड़ कर लियो, ठीक है?